إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ النور کی ایک آیت تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنے ایمان والے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے ایمان والو شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو اس لیے کہ جو بھی شیطان کے نقش قدم کی پیروی کرے گا تو شیطان اس کو بے حیائی اور برائی کا ہی حکم دے گا اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اس جیسی کئی آیتیں قرآن مجید میں موجود ہیں جہاں ہم سب کو اور آپ سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان کی پیروی کرنے سے اس کے نقش قدم پر چلنے سے منع فرما رہا ہے۔ دیکھیے شیطان کا اس زمین پر اس دنیا میں ایک مشن ہے اور وہ مشن ہے زیادہ سے زیادہ انسانوں کو گمراہ کرنا اور انسانوں کو اللہ کی بنائی ہوئی جنت سے محروم کر کے اپنے ساتھ زیادہ سے زیادہ انسانوں کو جہنم میں لے کر جانا۔ خود تو جہنم رسید ہوا، خود تو برباد ہوا، اب اس کی کوشش یہ ہے کہ جس آدم کی وجہ سے میں برباد ہوا، جس آدم کی وجہ سے میں جہنم رسید ہوا، اس کی اولاد کو زیادہ سے زیادہ بہکانا ہے، گمراہ کرنا ہے۔ اس زمین پر اس کا یہ مشن ہے اور اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب مہلت مانگی اور رب العالمین نے اسے مہلت دے دی تو اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے یہ بھی کہا کہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا، سارے ہتھ کنڈے اپناؤں گا۔ اس نے اللہ سے کہا ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين۔ اے اللہ تیرے بندوں پر حملہ کروں گا، میں ان کے آگے سے بھی حملہ کروں گا، ان کے پیچھے سے بھی حملہ کروں گا، ان کے دائیں سے بھی حملہ کروں گا، ان کے بائیں جانب سے بھی حملہ کروں گا، وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، یہ تیرے بندوں میں سے اکثریت کو تو شکر گزار نہیں پائے گا۔ اور یہ اپنے مشن میں اس قدر کامیاب ہونے والا ہے کہ روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ جب جن و انس کو جمع کرے گا، اکٹھا کرے گا، تو اللہ تعالیٰ کہے گا یا معشر الجن قد استکثرتم من الانس، اے گروہ جنات، اے گروہ شیاطین، تم نے انسانوں کو گمراہ کرنے میں حد کر دی تھی، حد کر دی انسانوں کو گمراہ کرنے کی۔ اس لیے حضرات زندگی میں ہر قدم ہر سانس اپنے اس دشمن سے ہوشیار رہنا ہے۔ ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، یہ دشمن ہے، اسے دشمن کی نظر سے دیکھو، دشمن جانو، دشمن سمجھو۔
दुश्मन के साथ अगर दोस्ती का मामला करोगे और दुश्मन को दोस्त बनाओगे तो बहुत घाटे में रहोगे दुनिया और आखिरत में। इन्न शैतान लकुम आदू, शैतान तुम्हारा दुश्मन है। फत्तखिदूहू आदुवा, अब तुम्हें चाहिए कि उसको दुश्मन जानो, दुश्मन समझो। इन्नमा यदउ हिज़्बहू लियकूनू मिन असहाबिस सईद, उसकी कोशिश तो ये है कि ज्यादा से ज्यादा इंसान जहन्नमी बन जाए। हजरत, शैतान बड़ा नफ्स शनास है, बड़ा मक्कार है, बड़ा अय्यार है। उसके मकरो फरेब इंसानों को गुमराह करने में बड़े बड़े हैं। वो मकरो फरेब के ऐसे जाल बिछाता है कि जिस जाल में बड़े बड़े फंस जाते हैं और अच्छे अच्छे फंस जाते हैं। इसलिए जिंदगी में उसके मकरो फरेब से, उसकी मक्कारियों से, उसकी चालबाजियों से हर कदम हमें होशियार रहना है। आज के खुतबे में मैं इसी मौजू पर रोशनी डालने जा रहा हूं आपके सामने कि हम इंसानों को गुमराह करने में शैतान के मकरो फरेब क्या हैं, कैसे कैसे वो इंसानों को कैसे हीलों से, कैसे बहानों से, किन किन रास्तों से वो इंसानों को बहकाता है और गुमराह करता है, ये जानना हमारे लिए और आपके लिए जरूरी है कि कहीं उसके बिछाए हुए जाल में हम फंस न जाएं। सबसे पहली बात देखिए, वो इंसानों को गुमराह करने के लिए उसने अल्लाह से एक वादा किया, एक बात कही शैतान ने। उसने कहा कि ऐ अल्लाह, मैं जो जमीन में, दुनिया में तेरे बंदों को गुमराह करूंगा, उसमें मेरी प्लानिंग ये है, मेरी मंसूबाबंदी ये है, सिराते मुस्तकीम पे बैठ के गुमराह करूंगा। कहा सुम्मा लअक्उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, मैं तेरे बंदों को सिराते मुस्तकीम पे बैठ के गुमराह करूंगा। इसको समझने की जरूरत है, इसके कई माने हो सकते हैं। मतलब क्या है? सिराते मुस्तकीम पे बैठ के गुमराह करूंगा, दीन के नाम पर बेदीनी के काम करवाऊंगा। कर रहे होंगे बेदीनी के काम तेरे बंदे, और समझ रहे होंगे, और मैं ये समझा रहा होगा कि तुम दीन पे चल रहे हो। क्या मतलब है इसका? बिदअत जिसे कहते हैं, बिदात जिसे कहते हैं, बिदाती इंसान जो भी बिदातें करता है वो हर बिदात को ये समझ के करता है कि मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, नेक काम कर रहा हूँ, अमले साले कर रहा हूँ, मैं अल्लाह से करीब हो रहा हूँ, जन्नत के रास्ते पे चल रहा हूँ। हालांकि वो काम कर रहा है जो उसने जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं, अल्लाह की नजरों में उसे मबगूज बना रहे हैं और समझ रहा है कि मैं अच्छे काम कर रहा हूं। इसलिए शैतान को गुनाह और मासियत से ज्यादा बिदात पसंद होती है। एक शख्स चोरी कर रहा है, एक शख्स बिदात में मुलव्वस है, दोनों पसंद है शैतान को, लेकिन दोनों में ज्यादा प्यारा शैतान के नजदीक वो है जो बिदात में मुलव्वस है। इसलिए कि चोर को पूछो तो सही काम कर रहा है क्या, वो मानता है कि मैं गलत कर रहा हूं। बिदाती से पूछो तुम क्या कर रहे हो, वो कहेगा बहुत बड़ी नेकी कर रहा हूं, बहुत बड़ा अमले साले कर रहा हूं। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا। कहा कि ऐ पैगंबर, आपको मैं बताऊं कि अमल के एतबार से, अमल करके भी सबसे ज्यादा घाटे और खसारे में इस दुनिया में कौन है? ये वो लोग हैं जिनकी सारी मेहनत दुनिया की रायगा जाएगी, बेकार जाएगी, कर रहे हैं गलत काम और समझ रहे हैं कि हम भला कर रहे हैं। इसलिए हजरात, बिदआत से होशियार रहिए, खुराफात से होशियार रहिए, रस्म और रिवायतों से होशियार रहिए। शैतान हमें बिदातों, खुराफात, रस्म और रिवायतों में मुब्तला करके हकीकी दीन से, किताबो सुन्नत के दीन से, सलफ उम्मत की राह से बहुत दूर ले जाना चाहता है। इसी तरह से हजरात, उसने जो कहा मैं सिराते मुस्तकीम पे बैठ के तेरे बंदों को गुमराह करूंगा, यानी दीन के नाम पे बेदीनी के काम करवाऊंगा, उसका एक मजहर ये भी। फर्ज करो कि हम और आप दीनदार हैं, शैतान हमारी दीनदारी के हवाले से मेरे अंदर, आपके अंदर दीनदारी का गुरूर पैदा करेगा, दीनदारी का गुरूर पैदा करेगा। अल्लाह ने अगर दीन पर चलने की तौफीक अता की है, अखलाक व किरदार की तौफीक अता की है, तो दीन आजिजी सिखाता है, दीन आजिजी सिखाता है, दीन शुक्रगुजारी सिखाता है। दीनदार हो तो आजिज बंदे बनो, दीनदार हो तो अल्लाह के शुक्रगुजार बंदो,
दीन कभी गुरूर नहीं सिखाता, दीन कभी तकब्बुर नहीं सिखाता। मुझे अपनी नमाजों पे गुरूर हो, मुझे अपने तखवे पे गुरूर हो, मुझे अपनी अपने अपनी अपनी तिलावत पे गुरूर हो, मुझे अपने सदक़े पे गुरूर हो। दीन के रास्ते से शैतान बहुत सारे दीनदारों को गुरूर में मुब्तला करता है, और वो इस गुरूर की वजह से जो लोग जरा दीन से दूर हैं, बिगड़े हुए, सबको हिकारत की नजरों से देखते हैं, गिरी हुई नजरों से देखते हैं। याद रखो, जो बिगड़े लोग हैं उन्हें इस्लाह की नजर से देखना चाहिए, उनकी फिक्र होनी चाहिए इन्हें कैसे सुधारा जाए। ये बिगड़े लोग हैं, ये नहीं कि हम उन्हें कमतर समझें और खुद को बरतर समझें। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, शेख सादी वो उनका लड़का सफर में थे, पूरा एक काफिला था। रात में बाप और बेटे जागे, शेख सादी और उनका लड़का दोनों जागते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं। तहज्जुद पढ़ने के बाद बेटा बाप से कहता है, यानी शेख सादी का बेटा अपने बाप से कहता है, अब्बाजान ये देखो ये गाफिल लोग कैसे सोए हुए हैं, तहज्जुद पढ़े बगैर कैसे गाफिल हैं ये सब हमारे साथ। शेख सादी ने कहा, बेटे तहज्जुद पढ़ के तहज्जुद ना पढ़ने वालों को हकीर समझने से बेहतर था कि तुम भी सोए रहते, सीधे फजर में जागते। इसे याद रखो, ये शैतान का बहुत नाजुक हमला है कि मेरे और आपके अंदर दीनदारी का नशा या दीनदारी के हवाले से गुरूर पैदा करे। होशियार रहिए, दीन आजिजी का सबक पढ़ाता है, दीन आजिजी सिखाता है, दीन शुक्रगुजारी सिखाता है और दीन अखलाक सिखाता है। दीनदार हो तो जो बेदीन है, बेनमाजी है, दीन से दूर हैं, उन्हें कमतर न समझो, हकीर न समझो, हाँ उनकी इस्लाह की फिक्र लिए हुए जीना चाहिए। इसी तरह से हजरत, शैतान का एक फरेब यह भी है, देखिए उसकी सबसे बड़ी कामयाबी क्या है शैतान की, कि इंसान को शिर्क में मुबतला करे। इंसान शिर्क में मुबतला हो गया, शैतान की सबसे बड़ी कामयाबी। अब ये शिर्क में मुबतला करने के लिए ऐसे शुभात डालता है, ऐसे ऐसा कंफ्यूज करता है इंसानों को इस जमीन पे शैतान, कि इंसान बिल्कुल उसकी जाल में आसानी फंसते चले जाते हैं। मिसाल के तौर पर कोई इंसान है जिस पे जिन वारिद होता है, जिन सवार है, बहुत तकलीफ देता है। कुरान पढ़ के आप दम करते हैं, कुरान पढ़ के आप रुकिया करते हैं, रुकिये की कई मजलिसें हो गई, जा नहीं रहा ये शैतान, जा नहीं रहा ये जिन, जाता है फिर आ जाता है। लेकिन जैसे ही आप इस पेशेंट को लेकर किसी बाबा का रुख करते हैं, किसी दरगाह का रुख करते हैं, किसी मजार का रुख करते हैं, फौरन भाग जाता है, छोड़ देता है। और हम समझते हैं कि करामत हो गई, करामत हो गई कि जैसे ही दरगाह के रास्ते पे हम निकले, जिन छोड़ के चला गया जो कुरान की तिलावत से गया नहीं। जिन तो यही चाहता है कि हमारा ईमान इस दरगाह पे आ जाए, हमारा अकीदा इस मजार पे आ जाए। जब हमारी मताए ईमान लुढ़ जाती है, वो अपने मकसद में कामयाब हो गया और अब हमें छोड़ के वो चला जाता और हम उसके इस फरेब में आसानी से आ जाते हैं। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने अपनी बीवी के हाथ में तावीज बंधी हुई देखी, धागा बंधा हुआ देखा, बीवी से पूछा क्या है। बीवी ने कहा, मेरी आंख में तकलीफ हो रही थी, वो जो यहूदी आमिल है, उस यहूदी आमिल के पास गई मैं, उसने ये तावीज बांधी है और जब से उसने ये तावीज बांधी है मेरी आंख सही हो गई। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने गुस्से से वो तावीज निकाल फेंकी और कहा, इन्ना आला अब्दुल्लाह इब्न मसूद ला अग्निया अन शिर्क। अब्दुल्ला बिन मसूद के घर वालों को शिरकिया इलाज की कोई जरूरत नहीं। फिर अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने बीवी को समझाया, जानती हो कि जो तकलीफ हो रही थी तावीज पहनने के साथ ही तकलीफ खत्म हो गई, असल माजरा क्या है, शैतान तुम्हारी आंख में कचोखा लगा रहा था, शैतान तुम्हें चुभो रहा था। जैसे ही तुम शिर्क के रास्ते पर चल निकली, तावीज पहन ली, उसने कचोखा लगाना बंद कर दिया और तुम समझ रही हो शिफा मिल गई। होशियार रहना है, दरगाहों के पास, मजारों के पास, करामतों के नाम पे जो कुछ होता है ये जिन्नात का खिलवाड़ होता है, ये शयातीन का खिलवाड़ होता है। इसलिए हजरात, शैतान के इस फरेब से, जिस फरेब के जरिए वो हमें और आपको शिर्क में मुब्तला और मुलव्वस करना चाहता है, होशियार रहने की जरूरत है। इसी तरह से हजरात,
शैतान जिन रास्तों से और जिन हीलों से गुमराह करता है उनमें से एक है ख्वाब, ख्वाब की दुनिया। देखो ख्वाब कई किस्म के होते हैं, अल्लाह की जानिब से होते हैं जो सच्चे ख्वाब होते हैं, हदीस नफ्स दिल की अपनी बातें। ख्वाबों की एक किस्म ऐसी है जो खालिस शयातीन की जानिब से, हम जो ख्वाब देखते हैं उसमें से बहुत सारे ख्वाब ऐसे होते हैं जो शयातीन की जानिब से। शैतान का मकसद होता है मोमिन को ख्वाबों के जरिए से टेंशन देना, ख्वाबों के जरिए से दुख देना, ख्वाबों के जरिए से गमजदा करना, ख्वाबों के जरिए से गुमराह करना, ये बाकायदा शैतान का मिशन है। याद रहे, एक सहाबी आए, आके कहा कि अल्लाह के नबी मैंने ख्वाब देखा कि मेरी गर्दन मार दी गई है, मेरा सर लुढ़कते हुए जा रहा है, मेरा धड़ उस सर के पीछे पीछे भाग रहा है। प्यारे नबी ने कहा ये शैतान खिलवाड़ कर रहा है तुम्हारे साथ, शैतान के इस खिलवाड़ को अहमियत ना दो, शैतान के इस खिलवाड़ को केयर ना करो और ऐसे ख्वाब किसी को सुनाओ भी मत। सहाबी कहते हैं कि जब से मैंने इस पे अमल करना शुरू किया वो टेंशन की कैफियत ही चली गई। याद रहे ख्वाबों के जरिए से शैतान बहुत सों को गुमराह करता है। मजार नहीं रहती, अचानक आप देखेंगे मजार बनने लगती है। क्यों? कोई कहता है मेरे ख्वाब में फला वली आए थे, फला बुजुर्ग आए थे, उन्होंने कहा कि मेरे नाम की मजार बना देना, मेरे नाम की दरगाह बना देना, मेरे नाम का आस्थाना बना देना। कभी कभार कहने वाला कहता भी है, देखने वाला देखता भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए और आकर क्या बोले, फला दरगाह बनाओ, फला दरगाह को जाओ, फला वली के पास जाओ। कौन बोले? नबी बोले, नबी ख्वाब में आ। और बसा औकात वो देखा भी होता है ख्वाब। याद रखो शैतान प्यारे नबी की शक्ल में तो नहीं आ सकता, शैतान प्यारे नबी की शक्ल में नहीं आ सकता, लेकिन दूसरी शक्ल में आके कह सकता है कि मैं नबी हूं, दूसरी शक्ल में आके कह सकता है कि मैं नबी हूं। इसीलिए ख्वाबों से शरीयत साबित नहीं होती, ख्वाबों से कोई हुक्म साबित नहीं होता। अपने ख्वाबों को किताबों सुन्नत पे पेश किया करो, जो किताबों सुन्नत के मुआफिक हैं वही लेना है, जो किताबों सुन्नत से टकराते हो उससे दस बरदार हो जाना। आप जानते हैं आज से 40 साल कबल सऊदी अरब में बहुत बड़ा अलमनाक सानिया हुआ था जिसे फितने जुहेमान के नाम से जाना जाता है। दीनदार नौजवानों की एक टीम, मुत्तकी नौजवानों की एक टीम, मुवहिद नौजवानों की एक टीम हथियार लेकर एक मंसूबाबंद तरीके से हरम शरीफ में दाखिल हो गई। सऊदी हुकूमत के खिलाफ उन्होंने ऐलान बगावत कर दिया, हरम शरीफ में फायरिंग शुरू कर दी और हरम शरीफ पे पूरा उनका कंट्रोल हो गया। पूरी तरह से 14 दिनों के लिए हरम शरीफ सऊदी हुकूमत के कंट्रोल से बाहर था, 14 दिनों के लिए इस तबका और इस ग्रुप के कंट्रोल में हो गया हरम शरीफ। एक अलमनाक सानिया, जो जो लोग उन नौजवानों को देखे हुए हैं, उन नौजवानों को जानते हैं, सबकी गवाही है कि उनके तकवे में कोई शक नहीं कर सकता, उनकी दीनदारी में कोई शक नहीं कर सकता, उनके इखलास में कोई शक नहीं कर सकता। एक से एक दीनदार नौजवान फिर गुमराह कैसे हुए? ये शिद्दत पसंदी का मिजाज, ये तशद्दुद का मिजाज, ये दीन में गुलू करने का मिजाज। और सबसे बढ़कर हमने अपने असातिजा से सुना कि शैतान ने उनको ख्वाबों के रास्ते से गुमराह किया। वो जो ग्रुप था उस ग्रुप के लोगों ने 36 ख्वाब देखे, 30 पर 6 ख्वाब देखे कि मेहदी तुम्हीं में से है, मेहदी अलैहिस्सलाम तुम्हीं में का एक फर्द है। ऐसे 36 ख्वाब उन्होंने देखे और इन ख्वाबों पे भरोसा करके उन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया कि सऊदी हुकूमत के खिलाफ बगावत हुई। एक अलमनाक सानिया हरम शरीफ की तारीख का। तो याद रहे कि शैतान ख्वाबों के जरिए बहुत खिलवाड़ करता है, ख्वाबों के जरिए से बहुत गुमराह करता है, ख्वाबों के जरिए से भी बहकाने की कोशिश करता है। कहते हैं कि फरिश्ता आया मेरे ख्वाब में और हुक्म किस चीज का दिया? हरामकारी का। फरिश्ता कभी किसी हराम का हुक्म नहीं दे सकता, नबी किसी हराम का हुक्म नहीं दे सकते, कोई वली ख्वाब में आके किसी नाजायज काम का हुक्म नहीं दे सकता। ये सब शयातीन का खिलवाड़ होता है जिसे समझने की जरूरत होती है। इसी तरह से हजरात शैतान के फरैब और शैतान के हीले बहानों में से जिसके जरिए से वो इंसानों को गुमराह करता है, एक बहुत बड़ा मजहर रूहों की हाजिरी है। हमारे माशरे में ऐसे लोग पाए जाते हैं जो ये दावा करते हैं कि हम रूह को बुला सकते हैं। किसकी रूह को? जो वफात पा चुके,
किसी की भी रोह को जब आप उनके पास जाएंगे वो आपसे पूछते हैं किसकी रोह को बुलाना है, आपके दादा की, पड़ दादा की, नाना की, पड़ नाना की, किसकी रोह को बुलाना है, और आप जिनका भी नाम लेंगे उनकी रोह को बुलाते हैं, रोह आती है। और हैरत की बात यह है कि बिल्कुल आपके हमारे नाना की आवाज में बात करेगी वो, जो दादा की आवाज थी उसी आवाज में बात करेगी वो, और उससे ज्यादा ताज्जुब की बात यह होगी हमारे पास फैमिली मैटर्स जो हमारी फैमिली के अलावा कोई नहीं जानता, फैमिली के उन इश्यूज पे बात करेगी आने वाली रूह, और सामने वाला ये समझ बैठता है कि वाकई हमारे दादा से आज मैंने बात कर ली, हमारे नाना से मैंने बात कर ली। शयातीन का खिलवाड़ है ये सब, शयातीन का खिलवाड़ है सब। रूह के नाम पे जो हाजिरी होती है जिन्नात की हाजिरी होती है, शयातीन की हाजिरी होती है। और कौन आता है जानते हैं कि करीन आता है। करीन कौन है? ये अल्लाह ने हर इंसान के साथ एक फरिश्ते को लगा रखा है और एक जिन को लगा रखा है, उसी जिन को करीन कहा जाता है। प्यारे नबी ने हदीस में फरमाया मा मिनकुम मिन अहद इल्ला वकद वुक्किला बिही करीनुहु मिनल जिन व करीनुहु मिनल मलाइका, कहा कि तुम में हर शख्स के साथ जिन्नात में से उसका एक दोस्त और करीन लगा दिया गया है, फरिश्तों में से उसका एक दोस्त उसका करीन लगा दिया गया है। तो इंसान जब मरता है तो इंसान के मरने से उसका करीन नहीं मरता। मेरे पीछे जो जिन लगा, शैतान लगा, वो मेरे पर्सनल मैटर से वाकिफ रहता है। आपके पीछे जो जिन और शैतान लगा वो आपके फैमिली मैटर से वाकिफ होता है। जब इंसान मर जाता है उसका करीन मरता नहीं है। जब ये रूहों को हाजिर करने का दावा करने वाले लोग जिसको बुलाते हैं तो रूह के नाम पे ये करीन हाजिर होता है, हाजिर होके उसी जैद की आवाज में बात करता है, उसी जैद के लहजे में गुफ्तगू करता है। गलत है कि रूह हाजिर होती है। रूहें तो या तो नेक हैं तो इल्लियीन में नेमतों का मजा पा रही होती हैं, रूह अगर बद है तो सिज्जीन में मुब्तलाए अजाब रहती है। रूहों को कहां से फुर्सत के वो दुनिया में आए और दुनिया में हाजिरी दे। ये सब इंसानों के साथ शयातीन का खिलवाड़ होता है। बिलाद अरब के ऐसे कई लोग जो एक जमाने तक रूहों को हाजिर करने का दावा करने वाले थे, बाद में उन्होंने तौबा की और उन्होंने माना कि ये सब शयातीन का खिलवाड़ है, कोई रूह वगैरह नहीं आती। मुहद्दिसुल आसर इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह की हालात जिंदगी में एक छोटा सा वाकिया आता है कि दिमश्क में एक शख्स ऐसे ही रूहों को हाजिर करने का दावेदार था कि मैं रूहों को हाजिर कर सकता हूँ। काफी लोग उसके फितने में मुब्तला हो रहे थे। इमाम अल्बानी रहिमहुल्ला को पता चला। इमाम अल्बानी रहिमहुल्ला तशरीफ ले गए उसके पास, जाके कहा रूहों को हाजिर करते हो? कहा कि हाँ। कहा कि ऐसा करो जरा इमाम बुखारी की रूह को बुलाओ, इमाम बुखारी की रूह को बुलाओ। वो परेशान हो गया, कहा क्या करना चाहते हैं आप? कहा कुछ अहादीस के बारे में इस्तफसार करना है उनसे मुझे। उसने कहा कि आज जो जितनी रूहें मैंने हाजिर की थी वो खत्म हो गई, कल तशरीफ लाइए आप। चूंकि मकसद उस फितने का खातिमा था, दूसरे दिन भी इमाम अल्बानी तशरीफ ले गए, वहां ना उसकी दुकान है ना मकान है, फरार हो गया। बस जहां इल्म आता है, जहां इल्म आता है वहां से ऐसे फरेब खत्म हो जाते हैं, धोखे खत्म हो जाते हैं। इल्म वालों के सामने शोबतबाजों की शोबतबाजी, फरेबियों का फरेब और धोखाबाजों का धोखा चल नहीं सकता है। इसे याद रखिए, हमारे माशरे में भी ये फितना बहुत आम है, रूहों को हाजिर करने का दावा करना और रूहों से हम कलाम होने का फितना। होशियार रहने की जरूरत है। इसी तरह से हजरात शयातीन की जो चालें हैं, शयातीन के जो मकरब फरेब हैं और उसके जो हीले बहाने हैं या तौर तरीके हैं, उसमें से हमारे आपसी ताल्लुकात को बिगाड़ने के लिए, रिश्तों में फूट डालने के लिए, खानदानों को तोड़ने के लिए शयातीन बड़ी मक्कारियां और बड़ी चालबाजियां अपनाता है, जिसमें उसकी पहली कोशिश होती है कि वो मेरी और आपकी जबान को लफ्जिश दे। उसकी कोशिश होती है मेरी जबान से कोई ऐसा जुमला निकाले जो आपके दिल में चुभ जाए और आप मुझसे बदजन हो जाए, और आपकी जबान से कोई ऐसा जुमला निकाले कि जो मेरे दिल में चुभ जाए और मैं आपका दुश्मन बन जाऊं।
जबान को लफ्ज़िश देने की, मेरी और आपकी जबान को फिसलाने की कोशिश करता है। इसलिए अल्लाह ने कहा देखिए सूरह बनी इसराइल में, वकुल इबादी यकूलुल लती हिया अहसन इन्ना शैतान यंज़बु बैनहुम, ऐ पैगंबर मेरे बंदों से कहिए कि वो अच्छी बात कहा करें, इसलिए कि शैतान उनके दरमियान फूट डालता है, वसवसे डालता है। पता चला जबान को लफ्ज़िश देने की कोशिश करना और उससे मोहब्बत को नफरत से बदलना, ताल्लुकात में बिगाड़ लाना, ये शैतान का बाकायदा एक टारगेट, एक हदफ है जिस पर वो काम करता है। इतना ही नहीं, लेकिन क्या क्या करता है शैतान। अदबुल मुफरद में इमाम बुखारी ने यह हदीस रिवायत की है, कहा एक बीवी मियां बीवी में लड़ाने के लिए, बीवी अपने शोहर के लिए जबकि वो आराम करने के लिए बिस्तर पे आने वाला होता है, बिस्तर को संवारती है, सजाती है, पाक करती है कि अभी मेरा शोहर आने वाला आराम करने के लिए। प्यारे नबी फरमाते हैं बिस्तर जब वो साफ कर देती है चली जाती है, शैतान लाके कोई लकड़ी डाल देता है बिस्तर पे, कोई कंकर डाल देता है बिस्तर पे, कोई पत्थर डाल देता है बिस्तर पे, ताकि उसके शोहर को गुस्सा दिलाए बीवी के खिलाफ। शोहर आता है देखता है बिस्तर को ठीक से साफ नहीं किया गया है, कंकरियां पड़ी हैं, पत्थर पड़े हैं, लकड़ी पड़ी है, वो बीवी पे गुस्सा करता है, तू मैं होती है। प्यारे नबी ने फरमाया कि गुस्सा ना करो, ये बीवी ने नहीं शैतान ने किया है। सही हदीस है, इमाम अल्बानी ने इस हदीस को हसन करार दिया है। कितना होशियार रहना है, तो सबसे ज्यादा वो खुश उस वक्त होता है रिश्तों में जो दरार आती है, जब मियां बीवी के रिश्ते में दरार आती है। प्यारे नबी ने क्या फरमाया, इन इबलीस यज़ऊ अर्शहु अलल मा थुम यबअथु सरायाहु यफ्तिनून अन्नास फअदनाहुम मिन्हुम मंज़िलतन अअज़मुहुम फितनतन। आपने फरमाया कि इबलीस पानी पर अपना तख्त रखता है, पानी पर अपना तख्त रखता है, फिर अपनी फौज को रवाना करता है जो इंसानों को गुमराह करके आओ, और जब सारे शयातीन उसकी सारी फौज इंसानों को गुमराह करके आ जाती है, सबसे रिपोर्ट लेता है, बताओ आज किसने क्या कारनामा अंजाम दिया। हर शैतान रिपोर्ट देगा, आज मैंने ऐसा किया, आज मैंने वैसा किया, आज मैंने फलां को यूं गुमराह किया, फलां को ऐसे गुमराह किया। शैतान किसी को शाबाशी नहीं देता, शाबाशी देता है तो किसको देता है। एक शैतान आता है, वो कहता है कि मैं आज मैंने ये कारनामा अंजाम दिया कि एक मियां बीवी जो आज तक बड़ी मोहब्बत से रह रहे थे, बड़े प्यार से रह रहे थे, बड़ी उल्फत से रह रहे थे, इन दोनों के दरमियान दाखिल हुआ, बदगुमानी पैदा किया, शोहर के दिल में बीवी के ताल्लुक से शक डाला, बीवी के दिल में शोहर के ताल्लुक से शक डाला, हत्ता फर्रक्तु बैनहुमा, यहां तक के दोनों की मोहब्बत नफरत में बदल गई, और देखते ही देखते दोनों में जुदाई हो गई, तलाक हो गई। प्यारे नबी फरमाते हैं इबलीस को इतनी खुशी होती है, उस शैतान से कहता है तुम करीब आओ, और उसे गले लगा लेता और कहता है नियम अन तुम हो मेरे सिपाही, तुम हो मेरे सिपाही। तो गोया सबसे ज्यादा शैतान को उस वक्त खुशी होती है जब एक मियां बीवी की मोहब्बत नफरत में बदलती है, जब मियां बीवी के दरमियान लड़ाइयां होती हैं, झगड़े होते हैं, और जब तलाक और खुले तक बात जाती है, शैतान को सबसे ज्यादा खुशी होती है। इसलिए होशियार रहने की जरूरत है, मियां और बीवी खुद एतमादी के साथ, हुस्न ज़न के साथ, नेक गुमान के साथ, भरोसे के साथ जिंदगी गुजारा करें, अपनी जिंदगी में शैतान को खिलवाड़ करने का मौका ना दे। इसी तरह से हजरात शैतान के जो हीले बहाने हैं, जिन हीले बहानों के जरिए से वो इंसानों को गुमराह करता है, उसमें से एक हीला ये भी फर्ज से गाफिल करने के लिए, फर्ज से गाफिल करने के लिए नफिल में मशगूल रखना। नफिल भी अच्छा काम है, लेकिन देख रहा है कि ये शख्स इसको फर्ज से अगर गाफिल करना है, एक ही रास्ता है कि नफिल में मुब्तला कर रखो। याद रखो शरीयत का हुक्म ये है, फराइज हमेशा से नवाफिल पे मुकद्दम है, पहले फर्ज और बाद में नफिल। ऐसी नफिल इबादत, ऐसा नफिल काम जिससे हमारे फर्ज में तकसीर होती हो, ऐसे नफिल काम की इजाजत नहीं है।
पहले फर्ज है। शैतान मुझे फर्ज से गाफिल करने के लिए नफिल में मुब्तला करता है और फर्ज से गाफिल करता है। कैसे? उसकी एक छोटी सी मिसाल, रमजान आता है, रात भर जागते हैं, बहुत अच्छी बात, ताकरात हमने जागी, तहज्जुद हमने पढ़ी, क़ियामुल लैल हमने किया, पूरी रात हमने जागी, बहुत अच्छी बात है, और सहरी करके फजर की नमाज छोड़ के सो गए। इससे बेहतर था कि पूरी रात हम सोते और सहरी करके फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ते। नफिल काम जो आपको फर्ज से गाफिल करे उसकी इजाजत नहीं। देखो मुशरिकीन मक्का खाने काबा के मुतवल्ली थे, वो खाने काबा के निगहबान थे, वो हुज्जाज किराम जो हर तरफ से आते थे उनके खादिम थे, वो उन्हें पानी पिलाते थे, वो सैराब करते थे वो, और इस काम पे उनको इतना जान था, अरे हम तो अल्लाह के घर के मुतवल्ली हैं, खाने काबा के मुतवल्ली हैं, हम हुज्जाज किराम के साकीन हैं। अल्लाह ने उनसे कहा सूरह तौबा में, ये सब नफिल काम है, तुम्हारा पहला फर्ज तो ये है कि अल्लाह पे ईमान लाओ, पहले उसकी तौहीद को तस्लीम करो। अल्लाह ने कहा अजअलतुम सिफायतल हज व इमारतल मस्जिदिल हराम कमन आमन बिललाहि वल यौमिल आखिर व जाहद फी सबीलिल्लाह, क्या तुमने खाने काबा की तौलियत को, खाने काबा की निगहबानी को, हाजियों के पानी पिलाने को ईमान के बराबर समझ रखा है? हरगिज नहीं। अल्लाह के रास्ते जो ईमान लाए और अल्लाह के रास्ते में मुजाहदा करें, उनकी बात और उनकी कीमत ही अल्लाह के नजदीक और है। शैतान ने देखो इन्हें किस जाम में मुब्तला कर रखा था, अरे हम तो अल्लाह के घर के मुतवल्ली हैं और ईमान से गाफिल कर रखा है, इसलिए होशियार नहीं है। ये शैतान का बहुत नाजुक हमला होता है कि नवाफिल में मुब्तला रखकर फराइज से गाफिल करना। तो कहना यह है शैतान बड़ा मक्कार है, बड़ा अय्यार है, बड़ा नफ्सशनास है, उसके फरेब बड़े हैं, उसके मकर बड़े अजीम हैं, उसकी चालबाजियां बड़ी अजीम हैं। हर कदम उसे होशियार रहना है, हर सांस उससे होशियार रहना है। ऐ राहिए मंजिल रस्ते में छिन जाए न तेरा ज़ादे सफर, सयाद हजारों घात में है जो दाम बिछाए बैठे हैं। दुआ है रब्बुल इज्जत से अल्लाह तबारक व तआला शैतान रजीम इबलीस लईन और उसकी ज़ुर्रियत से हमारी और आपकी ज़ुर्रियत की हिफाजत फरमाए। अल्लाहुम्म आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयात व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुल हलीम।